फ्रेंड्स, जायका किचन में मैं बहुत आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं रेसिपी तो नहीं बना रही हूँ, लेकिन ये एक ज़रूरी काढ़ा है जो आजकल मौसम बदल रहा है। मौसम में उतार चढ़ाव हो रहे हैं, कभी सर्दी, कभी गर्मी, कभी धूप, कभी छाँव। तो इससे बच्चों को या बड़ों को भी सर्दी जुकाम होने की संभावना ज़्यादा बढ़ रही है। बीमारियाँ तो आजकल देख ही रहे हैं कैसे फैल रहा है। तो इसके बचाव के लिए कि आपको सर्दी जुकाम ना हो, मैं एक काढ़ा लेकर के आई हूँ और मैं आपको बताती हूँ उसके लिए क्या क्या चीज़ों की आवश्यकता होगी। तो ध्यान से देखिए फ्रेंड्स। तो इसके लिए आपको किन किन चीज़ों की आवश्यकता होगी, 4 चीज़ें आपको पहले ही दिखाई दे रही हैं। ये है, देखिए फ्रेंड्स, अदरक। ये लिया हुआ मैंने अदरक। ये 1 इंच अदरक का टुकड़ा है, इसका छिलका नहीं उतारना है आपको, इसको इसी तरह लेना है। और ये है थोड़ा सा पुदीने की पत्ती, मिंट, पुदीने की ताज़ी पत्तियां हैं जिसको मैंने अच्छे से धुल कर साफ़ कर लिया है। और ये तुलसी का पत्ता है, इसको भी मैंने अच्छे से धुल के साफ़ कर लिया है। और ये है गिलोय। गिलोय आप लोग सभी लोग जानते होंगे, ये गिलोय की छोटी सी डंडी है। इतनी बड़ी डंडी आपको इस्तेमाल करनी है इस काढ़े में। तो ये गिलोय है और इसको ज़रूर यूज़ करना है। और इधर देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने लिया हुआ है पिपली। पिपली आप लोग जानते होंगे, मैं इसको दिखाने के लिए आपको मैंने ये रखा हुआ। पिपली इस टाइप का दिखता है, थोड़ा पिपली इस टाइप का दिखता है, ये काला होता है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है सर्दी जुकाम में। तो आपको 1 कप काढ़े के लिए इतना नहीं लेना है, बस इसका इतना बड़ा पीस लेना है। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये लिया हुआ है लौंग। ये देखिए लौंग है, 4 से 5 लौंग लेना है आपको। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने लिया हुआ है काली मिर्च। काली मिर्च के 8 से 10 दाने लेने हैं। और ये अजवाइन। और ये देखिए जैगरी है, गुड़। गुड़ हम लोग सभी लोग जानते हैं, काढ़े में गुड़ का इस्तेमाल ही करना चाहिए, चीनी का नहीं करना चाहिए। गुड़ गर्म होता है। और ये काढ़ा ऐसा है फ्रेंड्स कि सर्दी जुकाम से तो आपको बचाएगा ही, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। ये आयुर्वेदिक है पूरी तरह से। इसको आप पिएंगे तो आपकी इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ेगा और सर्दी जुकाम खांसी होने की संभावना बहुत कम रहेगी। अगर आप इसको बनाते हैं तो कम से कम सुबह और शाम अगर दे रहे हैं तो सर्दी जुकाम तो नहीं होगा। अगर हो भी गया है तो जल्दी से कंट्रोल हो जाएगा। इसको आप बच्चों को, बड़ों को, किसी को भी दे सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, कोई दिक्कत नहीं होगा। इसको दिन में 2 बार अगर आप पिलाएंगे तो इससे सर्दी जुकाम नहीं होगा। तो मैं आपको बताती हूँ कैसे बनाना है। तो ये देखिए मैंने गैस पे रख दिया है भगोना। इसमें मैंने लिया है 1 गिलास पानी। ये 1 गिलास मैंने, इतने बड़े गिलास का 200 ml का गिलास, मैंने 1 गिलास पानी लिया हुआ है। तो इसको रख दिया मैंने गर्म होने के लिए। और ये लिया है देखिए मैंने खलबट्टा। खलबट्टे में आपको क्या करना है कि ये देखिए अदरक देख रहे हैं आप, अदरक को, और ये गिलोय को, और ये काली मिर्च के दानों को कूट देना है। जैसे हम लोग चाय बनाते हैं तो अदरक वगैरह कूट कर डालते हैं, तो बाकी चीज़ें भी आपको मिलानी है। और पिपली का ये मतलब 1 लोग के लिए या 2 लोग के लिए 2 कप बना रहे हैं तो आपको इतना छोटा पीस डालना है फ्रेंड्स। ये गर्म होता है, इतना ही बहुत है। तो इसको डाल करके आप अच्छे से इसमें कूट लीजिए। इसको अच्छे से फ्रेंड्स आप इसको बहुत बारीक कूट लीजिए। मैं बताती हूँ अभी आपको कूट करके, इसको बहुत बारीक करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो इसको मैंने एकदम बारीक कूट लिया है, दिख रहा होगा आपको। ये काफ़ी अच्छे से ये बारीक हो चुका है। इसको आपको ऐसे बारीक कूट लेना है एकदम, ताकि इसका पूरा अर्क पानी में उतर जाए। और इधर मेरा भगोने का पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें आप बाकी की चीज़ों को, ये देखिए मैंने मिंट लीफ को भी डाल देना है। तुलसी के पत्तों को डाल दीजिए। और ये देखिए बाकी की चीज़ें जो हमने ली हुई हैं, ये है जैगरी, गुड़, इसको डाल दीजिए। और ये लौंग है, लौंग को डाल दीजिए। लौंग 5 से 6 लेना है आपको। और ये अजवाइन, इन सारी चीज़ों को डाल दीजिए। अच्छे से पकाइए इसको। और उसके बाद आपने जो कूटा हुआ है, इन सारी चीज़ों को भी आप डाल दीजिए। ये देखिए इतना बारीक मैंने कर लिया है। इन सब चीज़ों को आप डाल दीजिए। डाल करके फ्रेंड्स कम से कम आपको इतना पकाना है कि ये आधा बचे। उसके बाद आप इसको सुबह के टाइम, शाम के टाइम पीने को दीजिए। ये काम आप इस मौसम में ज़रूर करिए फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और फ़ायदेमंद है।
आपके बच्चों की सेहत के लिए। हस्बैंड ऑफिस जाते हैं या कुछ भी, तो मौसम भी बदलता है, थोड़ा इधर उधर जाने से पानी भी बदलता है, तो सर्दी जुकाम खांसी की संभावना बढ़ रही है। देश में कितनी बीमारी फैल गई है, कोरोना वायरस सभी लोग सुन रहे हैं, तो इससे थोड़ा सा इम्यूनिटी सिस्टम आपका बढ़ेगा और रोकथाम होगी आपके जुकाम सर्दी में। तो इसका उपयोग आप ज़रूर करिएगा। अभी मैं बताती हूँ कितना आपको लेना है। इसको अच्छे से उबल जाने दीजिए। इसमें एक काम और कर सकते हैं आप, अगर आपको पसंद हो तो इसमें आप सेंधा नमक डाल करके पी सकते हैं, उससे भी टेस्ट अच्छा आता है और ये बहुत टेस्टी भी लगता है, बिल्कुल बुरा नहीं लगता पीने में। बच्चे भी आराम से पी लेंगे। अगर आप सुबह दिन की शुरुआत चाय से करते हैं तो मेरी एडवाइस होगी कि इस काढ़े से शुरुआत करिए, उसके बाद आपकी मर्ज़ी हो तो चाय पी सकती हैं। तो इसको पीने के बाद खाली पेट ही पीजिए, 1-2 घंटे के बाद ही चाय पीजिए, तो ये पूरी तरह से आपके शरीर को कंट्रोल करेगा, जुकाम सर्दी नहीं होने देगा। तो इस पर आप विशेष ध्यान दीजिएगा, इसको ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो कुकिंग की अच्छी लगती हो तो जायका किचन को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर ज़रूर बताया करें कि मुझे और क्या इम्प्रूवमेंट करना है, तो मैं उसको और सुधार करूँगी। तो देखिए मैं धीमे धीमे ये खोल रहा है। आपको सिम पे ही, मतलब धीमी आंच पर ही इसको पकाना है, बहुत तेज़ नहीं करना है। इसको धीमे धीमे इसका सारा अर्क इस पानी में उतर जाना चाहिए। तो इसको पूरा आराम से दम पकने दीजिए, फिर मैं बताती हूँ आपको। इसको फिल्टर अच्छे से चाय छन्नी से छान के आप इसको दे दीजिएगा। अभी मैं बता रही हूँ, पूरी अच्छी तरह से पक जाने दीजिए। 1 गिलास का आधा गिलास, ये जैसे 1 गिलास मैंने पानी लिया हुआ है ना, तो इसका हाफ बचना चाहिए। ये उबल रहा है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से उबल गया है, एकदम आधा हो गया है। ये इसी कंडीशन में आपको लेना है, इसी तरह का होना चाहिए। अगर आपकी इच्छा हो तो इसमें आप नमक डाल करके पीजिए, बहुत टेस्टी लगेगा। तो ये मेरी सलाह है और इसको आप लोग ज़रूर सुबह शाम लीजिए, बहुत फ़ायदेमंद है ये। तो इसको आप छान लीजिए, देखिए इसको आप फ्रेंड्स आप छान लीजिए इसको। और इसमें हो सके तो काला नमक डालना हो या सेंधा नमक अगर पसंद आए तो आप इसको डाल करके गर्मा गर्म अपने बच्चों को, हस्बैंड को और आप खुद भी ले सकती हैं। ये आपकी इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाएगा, वायरस को दूर रखेगा और सर्दी खांसी नहीं होने देगा। तो इसको आप ज़रूर सुबह शाम बना कर पीजिए। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप ज़रूर मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करिए। मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो ऐसे ही डालती रहूँगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू।